हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू भावना जायसवाल रेसिपी। आपके घर में कोई गेस्ट आ जाते हैं तो आप सोचते हो कि मैं अपने हाथों से बनाकर उनके लिए क्या खिलाऊं। तो मैं आपके लिए एक बहुत ही इजी रेसिपी लेकर आई हूं जिसका नाम है ब्रेड रोल। घर में आपके ब्रेड भी अवेलेबल रहता है और पोटैटो भी। तो चलिए आपको किचन में बताते हैं ब्रेड रोल कैसे बनाते हैं। रोल बनाने के लिए हम लेंगे चुकंदर, एक चुकंदर लिया है जिसे ग्रेट कर लिया है, गोभी इसे भी ग्रेट कर लिया है, धनिया पत्ती, हरी मिर्च, बॉइल्ड आलू 6 बॉइल्ड आलू लिया है और ये ग्रेटेड गाजर है। ब्रेड ले लिया है, 5 ब्रेड लिया है, जीरा, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, अमचूर, नमक और ऑयल लिया है। रोल बनाने के लिए स्टफिंग सबसे पहले बनाएंगे, जिसके लिए हमने पैन गरम कर लिया है। अब इसमें हम ऑयल डालेंगे, 2 चम्मच ऑयल डालते हैं। ऑयल गरम हो जाएगा, इसके अंदर जीरा डालेंगे और फ्लेम थोड़ा सा तेज कर देते हैं। जैसे ये हो जाएगा, आप पैन में ग्रेटेड चुकंदर, ग्रेटेड गोभी, फूल गोभी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। इसमें आप मटर भी डाल सकते हैं, अगर आपके घर में मटर हो तो मटर भी डाल दें। इसके बाद थोड़े मसाले सब डाल देते हैं। 1/2 स्पून लाल मिर्च, 1/2 स्पून धनिया पाउडर, हल्दी, पिंच हल्दी और नमक 1/2 स्पून अकॉर्डिंग टू टेस्ट। मिक्स कर लेते हैं। चारों तरफ चलाकर ये ग्रेट कर लिया है तो ये जल्दी मसाला गल जाएगा। 1 मिनट के लिए इसको भून लेते हैं। 1 मिनट के बाद ये भून गया है। इसमें ये गाजर जो ग्रेट किया था, गाजर भी डाल देते हैं और आलू, बॉइल्ड आलू को मैश करते हुए इसके अंदर मिक्स कर देते हैं। सारे आलू को मैश करके इसमें मिला देते हैं और इसे वापस मिक्स कर देते हैं। इसका कलर इतना अच्छा लगता है, जब आप ब्रेड रोल बनाओगे या आप जब खाओगे तो इसको देखते ही बहुत ही टेस्टी लगेगा और ऐसा लगता है मुंह में पानी आ जाता है। मिक्स कर लेते हैं चारों तरफ। एक्चुअली सारे ही पके हुए हैं, आलू ज़्यादा आपको भूनना नहीं है। अब ये पैन को स्लो करते हुए और गैस को ऑफ कर देते हैं। इसके बाद इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं और हरी धनिया और मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा मिक्स कर देते हैं और इसे बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं। और इसे स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। स्टफिंग ठंडा हो गया है। अब इसे एक ब्रेड को पानी में लेते हैं, इसे सोक कर लेते हैं चारों तरफ से और इसे प्रेस करते हुए इसमें ये स्टफिंग को पहले से राउंड बना लेते हैं और इसके अंदर डालकर और ये धीरे से प्रेस करते हुए
अच्छी तरह से चारों तरफ से प्रेस कर दोगे आप, सारा पानी निकल जाएगा। आप जैसे प्रेस करोगे आप देखोगे सारा पानी इसके अंदर नीचे निकल आएगा। और इस तरह प्रेस करते हुए इसमें एक और मैं बता देती हूँ, वापस इसे ब्रेड को पानी में 1 सेकंड के लिए आप डालो और इसे तुरंत ही निकाल लो। और थोड़ा सा ये स्टफिंग लेकर स्टफिंग इसके अंदर ऐसे रखो और ये चारों ओर तरफ से फोल्ड करते हुए और इसे प्रेस करते हुए दबा लो आप। और इस तरह ये आपका ब्रेड रोल की स्टफिंग भर जाएगी। और ये सारे बॉल हम वापस ये सारे बना लेते हैं। ब्रेड में सारी स्टफिंग कर ली है, ये तैयार है। अब तेल को ऑयल को गरम कर लिया है कढ़ाई में। अब आप देखेंगे ये गरम हो गया है, हाथ को ऐसे थोड़ा लगा के देखेंगे तो गरम लगेगा आपको। अब एक एक करके फ्राई करेंगे। पहले एक बॉल डालेंगे और धीरे धीरे सारे डाल देंगे। स्टफिंग को आप ब्रेड के अंदर ऐसे जैसे मैंने बताया वैसे भी कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप इसे सैंडविच के रूप में भी कर सकते हैं। फ्राई करना नहीं चाहते हैं तो आप इसे सैंडविच में भर के भी बना सकते हैं। फ्राई करके आप बनाओगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। इसे पलटते हुए आप इस तरह करते जाएं जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये सारे ब्रेड रोल हो गए हैं, क्रिस्पी ब्राउन हो गए, रेडिश टाइप के हो गए। आप देखो ये। अब इसे गैस को ऑफ कर देते हैं और निकाल लेते हैं। आराम से निकालना है सारा ऑयल को निकाल कर और इसे किचन टॉवल पर रख देते हैं। ब्रेड रोल ये बनकर तैयार हो गया है। इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। रोल की प्लेटिंग करते हैं। प्लेट ले लिया है, इसमें सॉस ले लिया है और इसे इस तरह लगा लेते हैं। इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। क्रिस्पी भी दिख रहा है और जो मैंने आपको कहा था कि ये चुकंदर डाला तो ये रेडिश दिख रहा है। सर्व करने के लिए तैयार है। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दें और शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए हर हफ्ते ऐसी ही वीडियो लेकर आती रहूंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। गुड बाय एंड हैव ए हैप्पी कुकिंग।